आपका जो किचन है वो साउथ ईस्ट डायरेक्शन में होना चाहिए। जो घर Okay. का साउथ ईस्ट मतलब साउथ और ईस्ट के बीच वाला जो पार्ट होता है वो साउथ ईस्ट डायरेक्शन होता है। साउथ ईस्ट डायरेक्शन जो होता है वो मनी का होता है, वहां से पैसा घर में आता है। और वास्तु के हिसाब से देखा जाए तो वो अग्नि तत्व को बिलोंग करता है। तो आप उस जगह पे लाल कलर, डार्क येलो कलर जो अग्नि को रिप्रेजेंट करता है, या इस टाइप के कलर, ऑरेंज कलर, इस टाइप के कलर्स को आपको वहां पर रखना है। अग्नि का शेप कैसा होता है? कोनिकल होता है। आग जलती है तो चौड़ी रहती है और फिर जाके होती है, तो आप कोनिकल रेड कलर की चीजों को आप वहां पर रखिए।